तो मैंने ना नेक्स्ट डे मैं उठी हूँ, ऑफ़िस गई और मैंने ढूँढना चालू किया। कोई भी पेट सेंटर से लेके आऊँ या अडॉप्ट करूँ, कुछ भी करूँ, मेरे को एक कुत्ता चाहिए था। मैं बीगल लेके आई खरीद के, उसी दिन सेम डे मेरे पास पैसे भी नहीं थे, मैंने क्रेडिट कार्ड से 15,000 स्वाइप किए और मैं लेके आई। और ना मैं लेके आई हूँ उसको, थोड़े दिन चीज़ें ठीक थी, अभी वो भी क्या ही करता है यार, वो जानवर था। बट बट मुझे लगा कि चलो कुछ हेल्प होगी। तो वो आई है, वो उसको मैं लेके आई हूँ घर पे, ठीक था, थोड़े दिन मैं भी एंगेज हो गई।